हेलो डियर मॉमीज़ एंड डैडीज़, वेलकम टू बेबी केयर टिप्स। फ्रेंड्स, जब मौसम में ठंड बढ़ने लगती है तो छोटे बच्चों में खांसी जुकाम की प्रॉब्लम होना एक नॉर्मल बात है। लेकिन इस टाइम पर हम बच्चों को दवाई नहीं दे सकते हैं, वो उनकी हेल्थ के लिए सेफ़ नहीं माना जाता है। तो ऐसे में हम घरेलू उपचार करके बच्चे की खांसी की प्रॉब्लम को घर पर ही ठीक कर सकते हैं। और ऐसी ही एक रेमेडी है मसाज विद वॉर्म मस्टर्ड ऑयल। सरसों के तेल में कलौंजी और लहसुन को मिलाकर बच्चे की मालिश करने से बच्चे की सर्दी खांसी की प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। और जितनी भी बलगम बच्चे के गले में अटकी हुई होती है वो पिघल कर पेट में चली जाती है और अगले दिन सुबह पॉटी में निकल जाती है। तो इससे बच्चे को काफ़ी रिलीफ मिलता है। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं कि इस रेमेडी को हम घर पर ही कैसे बना सकते हैं। तो देखा फ्रेंड्स, आपने ये रेमेडी फटाफट से बनकर तैयार हो गई। आप इसको बच्चे की चेस्ट पर, बैक पर और पैरों पर लगा सकते हैं। और जिस भी बॉडी पार्ट पर आपने लगाया है, आप खास ध्यान रखें कि उस बॉडी पार्ट को अच्छे से कवर कर दे ताकि उस पर ठंडी हवा ना लगे। और इस रेमेडी का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये बहुत हेल्पफुल रहती है स्पेशली कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम में। तो आप इसको अपने बेबी की स्किन पर ज़रूर अप्लाई करें अगर बच्चे को ये प्रॉब्लम हो गई है। आई होप मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।